क्रमांक 4 पर आई हुई लोकल 5:07 की विरार जाने वाली 12 डिपो की धीमी लोकल है। यह लोकल सभी स्थानकों पर रुकेगी। कृपया रेलवे लाइन पार न करें, इससे दुर्घटना हो सकती है। एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए पुल अथवा समवे का उपयोग करें। विरार करिता 12